Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am teaching you social study of class 3rd. First words of Allah. Allah says, Ta'awunu ala al-birri wa taqwa wa la ta'awunu ala al-ismi wa al-udwan. Help one another in virtue and righteousness, but don't help one another in sin and transgression. Allah Ta'ala فرماتے ہیں کہ نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ مدد کرو اور بدی کے کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ مدد نہ کرو. یعنی معاشرے کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو حل کرنے میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کا مدد کرو, اور بگاڑ میں معاشرے میں جتنے بھی بگاڑیں اس میں ایک دوسرے کے ساتھ مدد نہ کرو. بیفور وی اسٹارٹ آور لیسن لیٹس ایکسپلین ٹرمینالوجی اینڈ ورڈ. دا فسٹ ورڈ از رورل. رورل مینس ایریاز فار فرام سٹیز. رورل مین دیہات, وہ علاقے جو شہر سے دور ہوں. Urban. Urban means city where people living in an advanced environment, جہاں پر لوگ ذرا ترقی یافتہ ماحول میں رہتے ہوں. Key means main یعنی جو بڑے بڑے چیزیں ہوتی ہیں, مسائل ہوتے ہیں, اسے ہم key کہتے ہیں. ہیلتھ کیئر, صحت کی حفاظت, حفظان صحت جسے ہم کہتے ہیں. ٹو ٹیک کیئر آف ونس ہیلتھ. اور آخری جو لفظ ہے وہ ہے ہاؤزنگ. ہاؤزنگ ہاؤزنگ مینس ٹو میک پراپر ارینجمنٹ فار لیونگ اور کنسٹرکشن آف ہاؤسز مین ہاؤسنگ. ہاؤسنگ کا مطلب ہے رہنے کے لیے جگہوں کا انتظام کرنا اور عمارات کو بنانا, اسے ہاؤسنگ کہتے ہیں. لیٹس اسٹڈی سم کی ایشوز آف آور سوسائٹی. بیفور وی اسٹارٹ ڈسکشن آن کی ایشو آف آور سوسائٹی, ون fact is clear that our society is comprised of two parts. One is rural area. Rural area have issues of its own, and the second one is urban area has issue of its own. Let's start with issues of rural areas have many issues. Three most important issues are shortage of school. The second issue is shortage of clean water. The third issue is health care. Let's discuss these issues one by one. Shortage of school. In our rural areas, there are less or no school. Students go far places to get education. Government should pay attention to this issue. Private school owners should also set up school in rural areas. دیہی علاقوں میں اسکول بہت یا تو ہوتے نہیں یا اگر ہوتے ہیں تو کم ہوتے ہیں, اور وہاں کے جو طلبا ہیں وہ دور دور مقامات جاتے ہیں اور وہاں پہ تعلیم حاصل کرتے ہیں.
हुकूमत को चाहिए कि देही इलाकों में स्कूल बनाएं, और प्राइवेट स्कूल ऑनर जो हैं उनको भी चाहिए कि वहाँ पे जाके स्कूल कायम करें। दूसरा जो अहम इशू है रूरल एरिया का, वो है सप्लाई ऑफ वाटर। सप्लाई ऑफ वाटर, यू नो वाटर इज़ लाइफ, वाटर इज़ अ बेसिक नीड ऑफ लाइफ। फार फ्लंग आर डेजर्ट एरिया आर बेरन एरिया हैव नो वाटर। इट इज़ द ड्यूटी ऑफ गवर्नमेंट टू सप्लाई वाटर देयर। इससे पहले जो हमारा सबक था उसमें भी मैंने अपने इलाके का तذکرہ किया कि हमारे लोकेलिटी में पिरसे बादाम का जो इलाका है, या इसी तरह तर का जो इलाका है, या डी आई खान का जो इलाका है, यहाँ पर पानी की शदीद किल्लत है। और ये सारे इलाके जो हैं ये देही इलाके हैं, रूरल एरियाज़ हैं, यहाँ पर पानी की शदीद किल्लत है। तो ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि यहाँ पर पानी का इंतज़ाम करें। किस तरह? टैंकियाँ बनाएं, या जो टैंकर के ज़रिए पानी लाते हैं उसका इंतज़ाम करें, कुएं खोदें, या जो पहाड़ों में पानी होते हैं चश्मों की सूरत में पाइप के ज़रिए वो यहाँ तक पहुँचाए। तो ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि पानी जो पीने के लिए इस्तेमाल होता है वो देही इलाकों तक पहुंचाए। एक और भी मसला है कि इन इलाकों में पानी तो होता है लेकिन वो आलूदा होता है। आलूदा, क्लीन वाटर अंडरग्राउंड जो होता है, वो जो हम फसलों पर स्प्रे करते हैं, इंसेक्टिसाइड जो इस्तेमाल करते हैं, या केमिकल फर्टिलाइज़र का जो इस्तेमाल करते हैं हम, उससे हमारा जो अंडरग्राउंड वाटर होता है वो कंटामिनेटेड हो जाता है, गंदा हो जाता है, और जब हम इसे पीते हैं तो हम बीमार पड़ते हैं। तो हमें चाहिए, और ये हुकूमत ही के ज़रिए मुमकिन है कि वो इन केमिकल अशिया का इस्तेमाल या तो बिल्कुल ख़त्म करें या कम करें, ताकि हमारा पानी गंदा होने से बच जाए और हमारे यहाँ बीमारियों का रोकथाम भी हो सके। इससे आगे बढ़कर एक और इशू है, वो है हेल्थ केयर। हेल्थ केयर यानी हिफ्ज़ान सेहत। गुड हेल्थ इज़ वन ऑफ द ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह। अच्छा जो सेहत है वो अल्लाह ताला की इनामात में से एक है। आप लोगों ने गौर किया होगा, इफ़ समवन ऑफ अस बिकम सिक इन रूरल एरिया, आई एम टॉकिंग अबाउट रूरल एरिया, वी टेक आवर सिक पीपल टू हॉस्पिटल इन द सिटीज इन अर्बन एरियाज, बिकॉज वी हैव नो हेल्थ फैसिलिटीज, देयर इज नो डॉक्टर इन आर हॉस्पिटल, और देयर आर नो क्लिनिक फैसिलिटीज इन रूरल एरियाज। इट इज़ द ड्यूटी ऑफ गवर्नमेंट टू पे अटेंशन टू दिस सीरियस इशू एंड मेक हॉस्पिटल्स एंड अरेंज मेडिकल फैसिलिटीज इन रूरल एरियाज। लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड टॉक अबाउट द इशूज ऑफ अर्बन एरियाज। एज यू नो अर्बन एरिया, सिटीज आर कॉल्ड अर्बन एरियाज, सिटीज आर कॉल्ड अर्बन एरियाज। Urban areas have some issue like drinking water, sewage system and traffic system. Drinking water, sewage system, traffic system.
Let's discuss these problems one by one. In urban areas, drinking water is an issue because as we have wells in rural areas, there are no such facilities in cities. Water is carried through pipes. Increasing population need more and more facility of drinking water, so it is the duty of government to make arrangement for drinking water in the cities. दूसरा जो मसला है, एक तो ये कि शहरों में पीने का जो पानी है उसका मसला रहता है. पाइपों के ज़रिए जो पानी आता है अक्सर वो गंदा होता है, तो फिल्ट्रेशन प्लांट और टैंक वग़ैरह इनका इंतज़ाम करना ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है ताकि शहरियों को आसानी से पीने के लिए पानी मुहैया हो जाए. द सेकेंड इशू इज़ ऑफ सेवेज. एज यू नो इंक्रीज्ड पीपल have increased waste. To dispose this waste is an issue. It is the responsibility of the government and it is our duty too to remove and dispose the waste in the cities. ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि शहरों में जो गंद है, अव्वल तो हम खुद, फिर जो लोकल गवर्नमेंट होता है या और किस्म के जो गवर्नमेंट होते हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि शहरों में जो गंद होता है, ख़ास तौर पर गटर से जो नालों के ज़रिए गंद आता है, बारिश होने की सूरत में वो सारा रोड्स पर आ जाता है, तो ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि इस सीवेज सिस्टम को बेहतर बनाएं, निकास का बेहतर इंतज़ाम करें. अगला जो मसला है वो है ट्रैफिक का. शहरों में ट्रैफिक आप लोगों ने देखा होगा, ड्यू टू इंक्रीज पॉपुलेशन मोर एंड मोर व्हीकल कम ऑन द रोड. वी सी डेली रोड्स आर ब्लॉक्ड, एक्सीडेंट अकर्स एंड आफ्टर रेनफॉल रोड आर डैमेज्ड. शहरों में क्या होता है कि ज़्यादा आबादी होने की वजह से ज़्यादा जो गाड़ियां हैं वो रोड पर आती हैं, जिसकी वजह से आए दिन रोड ब्लॉक रहते हैं, एक्सीडेंट भी होते हैं, और जब पानी, बारिश का जो पानी है वो रोड पर आ जाता है, गटर भी उससे खुल जाते हैं, और आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि रोड पर रोड तालाब का एक नज़ारा पेश करते हैं. तो और इसमें जब ट्रैफिक गाड़ियाँ गुजरती हैं तो बड़ा मसला रहता है, तो ट्रैफिक के इंतज़ाम को बेहतर बनाना ये भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है. ये थे चंद मसाइल अर्बन एरिया के और रूरल एरिया के जो हमने पढ़े. लेट्स सी समरी ऑफ द की इश्यूज़ ऑफ अर्बन एरिया एंड रूरल एरियाज. शॉर्टेज ऑफ स्कूल्स, shortage of clean water and health care are the issue of rural areas. Poor sewage system, traffic system, arrangement of housing, it is the key issues of our urban areas. Housing जिसे मैंने पहले बताया कि शहर में आबादी रोज़ बरोज़, मतलब उसमें इजाफा होता है, तो बढ़ते हुए लोगों के लिए मकानात का इंतज़ाम करना, रिहाइश का इंतज़ाम करना, इसे हम हाउसिंग कहते हैं. तो हाउसिंग भी शहरी इलाकों का एक बड़ा मसला है. लेट्स मूव टूवर्ड्स द असाइनमेंट. इसके दो हिस्से हैं. पहला जो हिस्सा है वो फिल इन द ब्लैंक्स का है. इसमें पहला जो सवाल है वो है शॉर्टेज ऑफ स्कूल इज़ एन इशू ऑफ डैश एरिया. दूसरा सवाल है
ट्रैफिक एक्सीडेंट अकर इन डैश एरियाज। तीसरा जो सवाल है वो है पीपल ऑफ डैश एरियाज गो टू पार ऑफ प्लेसेस टू गेट वाटर। अगला जो हिस्सा है वो शॉर्ट क्वेश्चन का है, इसमें दो सवाल हैं। पहला सवाल एक्सप्लेन सीवेज सिस्टम, दूसरा जो सवाल है व्हाट एरियाज, दूसरा जो सवाल है व्हाट इज़ हेल्थ केयर। दूसरा जो सवाल है इसको ज़रा देख लें, ये गलत लिखा गया है। व्हाट इज़ हेल्थ केयर, क्या है ये व्हाट इज़ हेल्थ केयर। इसके साथ ही हमारे इस सबक का इख्तिताम होता है। इजाज़त चाहूँगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।